Hello guys, assalamu alaikum. So guys, I am back with another reaction video. So today guys, आज आपका भाई आप लोगों के लिए इंडियन आर्मी का रिएक्शन लेकर आया है। मैंने बोला यार आज कुछ थोड़ा डिफरेंट से करते हैं, तो ये हर चीज़ पे हमने रिएक्शन कर लिया, तो भाई वाई नॉट आर्मी क्यों नहीं भाई। आर्मी तो वो चीज़ है जो हमारे मुल्क को दिफा कर रही है, जो मुल्क को डिफेंड कर रही है, तो उसके ऊपर वीडियो क्यों नहीं भाई। पाकिस्तान की आर्मी बहुत चीज़ सुनी है मैंने पाकिस्तान की आर्मी के बारे में। लेट्स फाइंड आउट कि इंडिया की आर्मी कैसी है, क्या करती है, कैसे नहीं क्या करती है। तो मैंने देखी काफ़ी सारी वीडियोस फाइंड आउट करी, मैंने देखा काफ़ी सारे लोग इंडियन आर्मी के ऊपर रिएक्शन भी दे रहे हैं। तो मैंने बोला लेट्स सी देखते हैं क्या है भाई क्या नहीं है, क्योंकि मैंने सुना है कि इंडिया की जो आर्मी है भाई भाई साहब वो बहुत ज़्यादा हैवी है। उनके जो गैजेट्स हैं, उनके जो गन्स हैं, आप गैजेट्स को सॉरी मैं बोल रहा हूँ गैजेट्स को आप गन में कंसिडर करिएगा। जो उनके आर्म्स हैं लाइक भाई अमेजिंग भाई, बहुत ज़्यादा टेक्निकल उसमें अपडेट होती जा रही है इंडिया। और भाई मज़ा आने वाला है इस वीडियो में। सो लेट्स फाइंड आउट हाउ इट इज़। सो वक्त ज़ाया करने से बेहतर है कि हम वीडियो स्टार्ट करना। स्टे ट्यून्ड। आपके लिए ये ऐसा हो गया कि जैसे कोई घर का बड़ा। हाँ जी। अभी आपकी हर बात मानेगा जी साहब। कभी ऐसा हुआ है कि ये डरा हुआ अंदर जाने से या कुत्ते ने हिचकिचाहट दिखाई हो? नहीं साहब, कभी नहीं। जब भी ये जाता है पूरी तेजी से जाता है और फुर्ती से जाता है। फुर्ती से जाता है। मेरे एक इशारे पे ये जाएगा। सबसे मैं बता रहा हूँ टीआरएफ को, तुम आतंकवादी हो बेटा, तुम अभी भी नए नए सीख रहे हो, तुम अभी नए नए आतंकवादी बने हो। मत करो ये आरआर वाले, मैं जानता हूँ, मैं इनके साथ रह चुका हूँ, मैं इनको बहुत अच्छी तरीके से जानता हूँ। ये तुम्हारे पीछे पड़ जाएंगे, तुम्हारी पीठों में से ना खुरच खुरच के खाल उतार देंगे ये लोग। वाला कॉलम है ही नहीं राष्ट्रीय राइफल्स में कि हमारे दिल में रहम आ गया, वो कॉलम है नहीं इन लोगों का। ठीक है, वो देखेंगे। अगर राष्ट्रीय राइफल्स वाले ने देख लिया कि तुमने देश के खिलाफ काम करा है, अगर उनको ये पता लग गया कि तुम हो जो देश के खिलाफ काम कर जय हिंद गाइस। इंडियन आर्मी के और इस दुनिया के सबसे ज्यादा डेंजरस काउंटर इंसर्जेंसी फोर्स राष्ट्रीय राइफल्स। राष्ट्रीय राइफल्स जो जम्मू कश्मीर में काउंटर इंसर्जेंसी और काउंटर टेररिज्म के नाम से विख्यात है। लेकिन एक आम इंसान कैसे राष्ट्रीय राइफल्स ज्वाइन कर सकता है, तो मैं आपको बता दूं कि राष्ट्रीय राइफल्स के लिए कोई डायरेक्ट रिक्रूटमेंट नहीं होती है। राष्ट्रीय राइफल्स ज्वाइन करने के लिए आपको इंडियन आर्मी ज्वाइन करना होगा। इंडियन आर्मी के कोर और इन्फेंट्री से 50-50% से राष्ट्रीय राइफल्स में रिक्रूटमेंट दिया जाता है। इंडियन आर्मी ज्वाइन करने के बाद आप राष्ट्रीय राइफल्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह के डिफेंस रिलेटेड वीडियोस आगे देखने के लिए There was a time I was speaking to an RR officer and he says that the biggest problem that Lashkar is having is that nobody is willing to become the commander in Kashmir of Lashkar. He says कि नहीं साहब ये तो बड़ा जोखिम वाला काम है, RR वाले मार डालते हैं। जो आंख उठी है भारत पर, कसम राम की वो आंख फोड़ दो। ले नापाक इरादे जो हाथ उठे वो हाथ तोड़ दो, और मातृभूमि पर घात लगाए दुश्मन को ऐसा झटका दो कि उनके जिंदा शीश काट कर लाल किले पर। आपसे कर्नल साहब दूसरा ये सवाल है कि आपने 2 सेना मेडल जीते हैं एज अ फौजी मिशन से। तीन वैकेंसी आई है राष्ट्रीय राइफल की। तो सुनो, जो स्पोर्ट्स में राष्ट्रीय राइफल्स की तो ट्रैवल एजेंसी है। आरआर वालों ने हर आरआर बटालियन में ट्रैवल एजेंसी खोली है उन्होंने इसी चीज की। आप आए ठप ऊपर 72 का टिकट कटता है डायरेक्टली। राष्ट्रीय राइफल्स की तो ट्रैवल एजेंसी है। आरआर वालों ने हर आरआर बटालियन में ट्रैवल एजेंसी खोली है उन्होंने इसी चीज की। आप आए ठप ऊपर
72 का टिकट फर्स्ट क्लास का सो गाइस मैंने वीडियो देखी भाई, खतरनाक है, खतरनाक। क्या सोल्जर्स हैं, क्या बंदे हैं यार। एक एक बंदे ने 6 मिशन सक्सेसफुल मिशंस करे हुए जिनको इनको मेडल्स मिले हैं भाई। बहुत ज़्यादा ख़तरनाक फोर्स है, बहुत ज़्यादा ख़तरनाक फोर्स है। और लाइक आई एम टोटली अमेज यार, क्या बंदे हैं, क्या चीज़ें, क्या इनके पास गन्स हैं, क्या भाई। बहुत ज़्यादा अमेजिंग ना भाई। वो बोलते हैं कि उनको डिस्प्ले वाले बंदे ही नहीं चाहिए, कोई मतलब बंदा पागल नहीं, जुनूनी बंदे होते हैं वो बंदे, हो राष्ट्रीय राइफल्स में वो बंदे जाते हैं। मतलब एक लाइक आप चेक करें, एक आर्मी में इस तरीके के बंदे होंगे तो वो कैसे आर्मी होंगे, कितने खतरनाक लोग होंगे वो। जैसे वो बोल रहे थे कि भाई राष्ट्रीय राइफल वाले से जो वो करता है कि मतलब उनको वक्त नहीं लगता उनको गिराने में। भाई साहब अमेजिंग भाई। वो तो उनसे वो पंगा लेता सीधा 72 का टिकट ऊपर। ओ भाई अमेजिंग यार, अमेजिंग। मुझे भाई लाइक आर्मी की चीज़ें बहुत पसंद है, क्योंकि यार हर बच्चे का ख्वाब होता है। जिस तरह मैं भी छोटा था, आप लोग भी छोटे होंगे, बचपन में ही होता है कि यार बड़े होकर आर्मी में जाना है, बड़े होकर पायलट बनना है। लाइक एक हर बच्चे की ड्रीम डिज़ायर होता है, फैंटेसीज होती हैं हर बंदे की ना। तो मेरा भी कुछ ऐसे ही था, आप लोग का भी कुछ ऐसी होगा। जब भी कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, चीज़ें इंसान की रिलेट करती हैं। लाइक बचपन में ऐसा होता था, आप लोग के साथ भी शायद होता हो कि हम लोग आर्मी की कोई वीडियो देख रहे होते हैं एंड हम लोग लाइक जब सो रहे होते थे तो हम लोग उस पूरी चीज़ से रिलेट कर रहे होते। लाइक हम जिस तरह उसके अंदर कोई कॉम नेशनल सॉन्ग सुन रहे हैं, उससे हेडफोन्स लगाए हुए हैं एंड हम लोग आइज़ बंद कर रहे थे, हम रिलेट कर रहे थे। एज आई फील लाइक आई वॉज फीलिंग लाइक के मैं उस आर्मी वाले की जगह हूँ ना। लाइक एक ऐसी वाइब आती है अंदर से ना, मतलब थोड़ा सा वेड है बट एक छोटे से तो एक चलता है ना, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो गाइस मुझे तो बहुत ज़बरदस्त वीडियो लगी। लेकिन यार एक चीज़ है, मैंने ये जो मेजर गौरव आ रही हैं सर, हम तो बहुत ऐसे करते हैं भाई की सर के हम अपने ना यार। मैंने जिस तरह अपने नेक्स्ट प्रीवियस वीडियो में बोला था तो उसमें लाइक यार हम में मुस्लिम्स और हिंदूज़ में कोई तसाद नहीं है, ठीक है। और यार लाइक गाइस आप लोग शर्माइंड करें या ना करें, देखो हम लोगों में ऐसी कोई चीज़ नहीं है, ठीक है। ये सब पॉलिटिक्स है एंड शायद एंड ये जो मेजर गौरव आ रही है, मैंने इनकी कुछ वीडियोस देखी हैं यार, ये मुसलमानों को बहुत बुरा भला कहता है यार। मैं बोलता हूँ देखिए, हमेशा याद रखिएगा, हर उसमें जिस तरह हर कोई भी मज़हब हो, कोई भी सेक्ट हो, रिलीजन हो, लाइक कुछ भी हो ना, हर बंदा एक जैसा नहीं होता, ठीक है। हर जगह अच्छे लोग भी हैं, हर जगह बुरे लोग भी हैं। तो डजंट मीन कि आप सबको एक जैसा मान देखो, एक जैसा समझो। तो ये चीज़ गलत लगी, थोड़ी सी मुझे मेजर गौरव आ रही है कि इस वीडियो में तो नहीं था लेकिन मैंने इनकी कुछ वीडियोस देखी है यार। एनीवे यार, हर इंसान का अपना पॉइंट ऑफ व्यू होता है देखने का। सो हमारा ये कि हम किसी को गलत नहीं बोलते, कि हमें ही सिखाया ये क्या है। सो गाइस ये था मेरा आज का रिएक्शन। मुझे तो भाई राष्ट्रीय राइफल्स बहुत ज़्यादा अमेजिंग फोर्स लगी भाई, बहुत ज़्यादा अमेजिंग। मतलब क्या स्वैग है, क्या वाइब है बंदूक की यार, अमेजिंग भाई, एक नंबर एक नंबर। So guys, ये था मेरा आज का रिएक्शन। आई होप यू guys enjoy this video a lot. So see you in the next video. Till then, Allah Hafiz.